सर्विस होने में। नमस्कार दोस्तों, हाँ। देखिए आज हमारे पास आया है SPD 30। ये रिपेयर होने आया है और इसमें ऑडियो प्रॉब्लम आ रही है। हाँ तो ऑडियो नहीं आ रही है। और ये भाई जो भैया लेके आए ये इनका बताइए भाई इसमें क्या प्रॉब्लम है। बजने पे ऑडियो साउंड पे जब चेक करते हैं तब ऑडियो नहीं आती है इसमें। पहले आती थी, अब नहीं आ रही है। चलिए ठीक है, अब ये हम रिपेयर करेंगे। रिपेयर करने के बाद आपको इसकी ऑडियो चेक करके